चलो देखते हैं। आज एक रिपेयरिंग हो रहा है और मोटर वैन का छोटा वाला मोटर से जुड़ा हुआ रहता है पेनियम। शार्क क्लिप होता है पहले, और इसको जो प्रॉब्लम था वो था बियरिंग का, और सामने वाला जो पोजीशन है वो ख़राब हो चुका था, मतलब फट गए थे। उसके बाद हमरा दूसरा बॉडी को लेके पुराना बॉडी को लेके हम रिपेयरिंग करके फिर इसको साथ लगाएंगे। अगर ये थोड़ा सा टाइट हो तो सेनी घुसा के इसको हथौड़े से मारने से वो खुलेगा, नहीं तो बहुत टाइट रहता है, कभी कभार ढीला भी रहता है। इसको इसी तरह निकालना है। निकालने के बाद दूसरा बॉडी लेके इसको हल्का सा ग्रीस करके फिर जो बूश होता है छोटा वाला, छोटा छोटा बूश, उसको पहले अंदर करके फिर जो पेनियम दांत है वो पहले लोहे का था तो दूसरा पुराना वाला खोल के फिर ले लिया लोहे वाला पेनियम। रिक्शा वैन का है। हाँ, अगर नहीं अंदर जाते हैं तो इसको हथौड़े से थोड़ा बार करेंगे, वो अंदर चला जाएगा। उसके बाद ऐसे हथौड़े से मारना है धीरे धीरे। हाँ, और जो ये सर्कलिप है, सर्कलिप को लगाना है। पहले वाला सर्कलिप एक एक करके हम लगाएंगे। उसके बाद बड़ा वाला जो पेनियम के साथ जुड़ा हुआ रहता है बॉडी के साथ, पहले वो फिक्स करेंगे। उसके बाद हम गियर बॉक्स डालेंगे, इसमें ग्रीस दे देंगे थोड़ा, ज़्यादा नहीं चाहिए, इधर ऊपर नीचे हो जाता है ग्रीस। उसके बाद हम फिटिंग करेंगे। अगर नहीं अंदर जाते तो हम ऊपर वाला पेनियम को पकड़ के घुमा देते हैं थोड़ा सा, इसी वजह से घुस जाएगा। नट को ग्रीस लगाने लेना चाहिए, क्योंकि बाद में हम जब खोलने की ट्राई करेंगे तो अच्छे तरीके से खुलेगा और नट भी अच्छा रहेगा। इसलिए हम
ग्रीस लगा देते हैं। उसके बाद कस लेंगे नट को। नट को अच्छे तरीके से घिस लेंगे, टाइट दे देंगे हम। हो गया सेटिंग। आप इसको घुमा के देखेंगे। हाँ, घूम रहा है तो ठीक है। आवाज़ भी नहीं है इसमें, जो आवाज़ रहता है इसमें आवाज़ भी नहीं है।